हाय गाइस। तो आज की रेसिपी व्रत स्पेशल बनाते हैं और खाते हैं साबूदाना टिक्की। सबसे पहले साबूदाना को 2-3 घंटे के लिए गर्म पानी में भिगो लेंगे। उसमें ऐड करेंगे हम ग्रेटेड बॉइल्ड आलू, क्रश्ड पीनट्स, बारीक कटी हरी मिर्च, अदरक, जीरा, काली मिर्च और सेंधा नमक। अब थोड़ा सा सिंघाड़े का आटा ऐड करके उसकी टिक्की बना लेंगे। टिक्की रेडी करके हम इन्हें शैलो फ्राई कर लेंगे घी में। दोनों साइड से क्रिस्प कर लेंगे और गर्मा गर्म इंजॉय करेंगे हरी चटनी के साथ। ऐसी और रेसिपीज के लिए सब्सक्राइब टू द तैंगी लाइफ। बनाओ, खाओ, खिलाओ। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में। ओके, बाय।